अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप पाकिस्तान ट्रेंड की लाइव स्क्रीन पर ये मनाज़र देख रहे हैं। यहाँ पे ये एक इंसान है जो पानी में नीचे चला गया है और ये उसको निकाल रहे हैं और यहाँ पर लोगों तक जमे गफ़ीर तट है जो ये मंज़र देख रहा है और यह पूरी कोशिश कर रहे हैं कि वो बंदा किसी तरह से जो है बाहर निकल आए। और आखिर में आपसे छोटी सी गुजारिश है कि आप मेरे यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब का बटन लाजमी दबा दें। और ये आप देख सकते हैं दोस्तों कि वो जो बंदा है अब बाहर आ चुका है और ये आप देख सकते हैं कि उसका सर जो है वो पानी से बाहर है और अब उसको बाहर निकाल लिया गया है। आखिर में आपसे छोटी सी गुजारिश है कि सब्सक्राइब का बटन लाजमी दबा दें, क्योंकि मैं आपके लिए इतनी मेहनत कर रहा हूँ तो मुझे भी तो